हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं डॉक्टर लोकेन स्वागत करता हूं आपका भी और बेस्ट डॉक्टर चैनल में। गाइस, मैंने सुबह बोला था, सुबह की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हार्ट साउंड, हार्ट वॉल्व के बारे में जो एरियाज़ हैं आप किस तरह से आपको देखने हैं। और मैं हाजिर हूं आपके लिए वही वीडियो सेम एज इट इज़, बट यहाँ पर हम बहुत आसानी से, बहुत अच्छे तरीके से जानेंगे कि किस रिब्स के नीचे या स्टर्नम के किस एंगल पर या किस पोजीशन पर आप हार्ट्स के वॉल्व जो हैं उनकी आवाज़ या उनके पोजीशनिंग हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप कुछ पूछना चाहते तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। और साथ में मेरा नया चैनल है डॉक्टर ऑल इन वन, वहाँ पर मैं आपको मिलूँगा, क्योंकि इस वाले चैनल में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, हो सकता है ये मुझे चैनल बंद करना पड़े। तो मैं आपको मिलूंगा डॉक्टर ऑल इन वन चैनल पर, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दी है और वीडियो को कमेंट्स बॉक्स में भी दिया हुआ है। आप जाकर वहां सब्सक्राइब कीजिए और न्यू अपडेट्स वहां पर आप उस चैनल की लेते रहिए, क्योंकि मैं आपको वहीं मिलूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम जानते हैं कि ये क्या है। देखिए, ये थोरेसिक केस है जिसके अंदर आपका हार्ट होता है, हार्ट, लंग्स। ओके, अब यहाँ पर हमें देखने क्या है, ये आपकी रिब्स हैं। देखिए, क्लेविकल बोन, ठीक है, जिसे हम कॉलर बोन या ब्यूटी बोन के नाम से भी जानते हैं। ब्यूटी बोन यानी कि फीमेल्स में हम इसे ब्यूटी बोन के नाम से भी जानते हैं। ये आपकी क्लेविकल है, ये आपका स्कैपुला है, ठीक है, पीछे की साइड में चला गया। और ये आपका मीडियल एंड है, मीडियल एंड ऑफ स्कैपुला, और ये लेटरल एंड ऑफ मीडियल एंड ऑफ क्लेविकल बोन एंड लेटरल एंड ऑफ क्लेविकल बोन, ठीक है। तो ध्यान हमें क्या रखना है, यहाँ पर हमें किस जगह पर पोजीशनिंग या किस जगह पर स्टेथोस्कोप को हम रखेंगे जहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि लंग साउंड्स हमें अच्छे से सुनाई दें। तो सबसे पहले आपको ध्यान क्या रखना है, देखिए, यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात ये है कि ये आपका है मेनोब्रियम, ठीक है, टॉप है, मेनोब्रियम का सबसे ऊपर का हिस्सा है, ठीक है, जहाँ पर मीडियल एंड ऑफ क्लेविकल बोन जुड़ी हुई है, ठीक है। इधर हम जो लेटरल एंड है क्लेविकल बोन का, वो आपका स्कैपुला से जुड़ा हुआ है, एक्रोमियन प्रोसेस से जुड़ा हुआ है। इस जॉइंट को कहते हैं एक्रोमियो क्लेविकुलर जॉइंट। ओके, अगर हम इसकी बात करें तो इसे हम कहते हैं स्टर्नो क्लेविकुलर जॉइंट, यानी कि स्टर्नम और क्लेविकल दोनों जुड़े हैं तो उन दोनों को मिलाकर कहते हैं स्टर्नो क्लेविकुलर जॉइंट। ओके, ये मेनोब्रियम, ये बॉडी है, और ये नीचे आपका जिपोइड प्रोसेस है, जिपोइड प्रोसेस ऑफ स्टर्नम। अब हमें यहाँ पर रिब्स गिनना है, तो सबसे पहले अगर आप रिब्स गिनेंगे तो देखिए, फर्स्ट रिब है जस्ट क्लेविकल के नीचे, क्लेविकल के जस्ट नीचे फर्स्ट रिब है। तो यहाँ पर आपको क्या रखना है, फर्स्ट रिब, सेकंड रिब, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ, ठीक है। फिर नीचे सेवेंथ, एट्थ, ठीक है। तो नीचे की हम बाद में बात करेंगे, क्योंकि अभी यहाँ पर हमें हार्ट साउंड, जो हार्ट के वॉल्व हैं और या हार्ट वॉल्व एरियाज़ हैं, कहाँ पर हम स्टेथोस्कोप से हार्ट के साउंड सुनेंगे कि पर्टिकुलर वॉल्व में प्रॉब्लम है या हार्ट मसल्स में प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम जानेंगे एओर्टिक एरिया, जिसे हम ए के नाम से भी जानते हैं। तो ए का अगर आपको साउंड सुननी है, ए यानी कि एओर्टिक एरिया, तो जैसे ही आप फर्स्ट रिब को क्रॉस करेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड रिब, देखिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ रिब है, और ये सिक्स्थ है, सेवेंथ, एट्थ, ये इस तरीके की रिब्स आपको देखने को यहाँ पर मिल रही हैं। यहाँ पर फर्स्ट एंड सेकंड रिब, तो फर्स्ट रिब और सेकंड रिब के बीच में जो स्पेस है, इसे हमें छोड़ देना है। हम यहाँ पाल्पेट करेंगे, ऐसे बिल्कुल अच्छे तरीके से पाल्पेट करना है। फर्स्ट पहले क्लेविकल को पाल्पेट करेंगे, उस क्लेविकल को देखने के बाद हम फर्स्ट रिब पर जाएंगे। फर्स्ट रिब और सेकंड रिब के बीच में जो स्पेस है उसे छोड़ देंगे, और सेकंड और थर्ड रिब के बीच में जो स्पेस है, देखिए सेकंड और थर्ड रिब के जो बीच में स्पेस है, वहाँ पर हमें स्टर्नम के जस्ट बगल में, यानी कि स्टर्नम के लिटरल साइड, ओके, यानी कि अगर हम बात करें स्पेस की, तो यहाँ पर जो आपका स्पेस बनेगा वो एओर्टिक एरिया का स्पेस बनेगा। एओर्टिक एरिया, एओर्टिक वॉल्व की साउंड्स हमें यहाँ पर सुनने को मिलेगी। किस जगह पे, सेकेंड एंड थर्ड रिब्स के बीच में जो एरिया बनेगा, और स्टर्नम के जस्ट पास में, स्टर्नम की जस्ट पास में। एक सेकेंड से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। हाँ, देखिए, ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, ये वाला एरिया, ये जो एरिया है, ये आपका एओर्टिक एरिया है,
ठीक है। यहाँ पर आप स्टेथोस्कोप प्लेस करेंगे तो आपको डिफरेंट टाइप्स की, अगर एओर्टिक वॉल्व में कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर आपको सुनने को मिलेगा। इसी तरीके से हम जस्ट अपोजिट आते हैं तो यहाँ पर आपको पल्मोनरी एरिया, देखिए पल्मोनरी एरिया यानी कि फर्स्ट जो सेकंड और थर्ड रिप के बीच में जो एरिया था, जस्ट बिल्कुल यही राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में हम जाएंगे तो पल्मोनरी एरिया हमें देखने को मिलेगा। थर्ड और फोर्थ, सॉरी सेकंड एंड थर्ड रिप्स के बीच में, जस्ट स्टर्नम के पास में, ठीक है बिल्कुल। तो यहाँ पर हम अगर स्टेथोस्कोप को प्लेस करेंगे तो पल्मोनरी एरियाज, पल्मोनरी वॉल्व के साउंड्स हमें सुनाई देंगे। अब हम बात करते हैं नीचे, यानी कि ट्राइकस्पिड वॉल्व और माइट्रल वॉल्व। तो माइट्रल वॉल्व अगर मैं आपको बता दूं, माइट्रल वॉल्व होते हैं आपके लेफ्ट साइड हार्ट में, यानी कि वेंट्रिकल्स एंड आपका ये जो ट्राइकस्पिड वॉल्व होते हैं वो होते हैं आपके राइट साइड हार्ट में, ठीक है। तो हमें राइट साइड हार्ट यानी कि हार्ट के 4 चेंबर हैं, वेंट्रिकल्स एंड एट्रियम, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ध्यान यही रखना है कि रिप्स गिनेंगे हम, देखिए फर्स्ट रिप, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, ठीक है, एंड सिक्स्थ, तो ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सिक्स्थ एंड फिफ्थ, यानी कि सिक्स्थ कौन सा, ये वाला, देखिए ये वाला सिक्स्थ हो गया, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। यहाँ से हम गिनेंगे 1 2 3 4 5 6। तो ये जो एरिया बनेगा आपका, ये वाला जो एरिया मिड के, अब यहाँ पर हम ऐसे देखेंगे ना तो मिड क्लेविकुलर एरिया बनेगा। तो ये जो एरिया है ना आपका, ये आपका होता है माइट्रल वॉल्व का एरिया, यानी कि माइट्रल एरिया। तो यहाँ पर आपको साउंड सुनाई देंगे ना, तो माइट्रल वॉल्व के साउंड सुनाई देंगे। अगर माइट्रल वॉल्व में स्टेनोसिस, माइट्रल स्टेनोसिस या रिगर्जिटेशन कुछ भी अगर होगा माइट्रल वॉल्व के अंदर, तो ये आपको यहाँ पर साउंड सुनने को मिलेंगे। अगर हम बात करें ट्राइकस्पिड एरिया, तो ट्राइकस्पिड एरिया आपका इस जगह पे होगा, ठीक है। ट्राइकस्पिड एरिया इस जगह पर, यानी कि यहाँ से हम जाएंगे तो फिफ्थ एंड सिक्स्थ रिप्स के जस्ट स्टर्नम के पीछे, ठीक है, स्टर्नम के जस्ट पीछे जो नीचे का हिस्सा है स्टर्नम का, जीपोर्ट प्रोसेस के ऊपर, और इस जगह पर अगर हम प्लेस करते हैं स्टेथोस्कोप को, तो आपको लंग्स, सॉरी हार्ट साउंड, वो भी ट्राइकस्पिड एरिया के लंग साउंड्स आपको सुनाई देंगे। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियोस आपको समझ में आया होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेटिव जानकारी है। सो गाइज सबके पास होना ज़रूरी है, मेडिकल स्टूडेंट्स वो भी। सो गाइज टेक केयर, बाय बाय। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू वॉचिंग। और नए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि वहाँ पर हम नेक्स्ट टाइम से कुछ दिनों बाद मैं वहाँ पर भी आपको मिलूँगा, क्योंकि इस चैनल पर थोड़ी सी मेरे को प्रॉब्लम आ रही है गाइस। सो हो सकता है चैनल मुझे बंद करना पड़े। सो गाइस स्टे हेल्दी।